अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आप सबका दोस्त मुजतबा अली। और मैं आज ये टाइम जो है ये तकरीबन 3:45 का टाइम है। और इस वक्त जो है मैं अपने गांव की बिल्कुल बैक साइड पे आया हूं। और ये जो रास्ता है ये उछाली झील जो बहुत मशहूर जगह है उस उछाली से गुज़रता है और हमारे गांव की बैक साइड से होता हुआ सीधा कठवाई यानी कि खुशाब वाली पहाड़ी के पास जाके लगता है। तो उस रास्ते के पास मैं ये मौजूद हूँ और यहाँ देख सकते हैं आप लोग कितना खूबसूरत मंज़र है। और इस वक्त मैं यहाँ पे आया हूँ और बिल्कुल भी मुझे जो है वो गर्मी महसूस नहीं हो रही। बहुत ही प्यारा मौसम है, बहुत प्यारा मौसम है, जितना आप कह सकते हैं उससे ज़्यादा। और आप लोग यकीन करें कि आप लोग इधर आएँ और इस चीज़ को देखें। ये कुदरत का बेहतरीन शाहकार है, तो आप लोग इस चीज़ को बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे।